वेलकम बैक मैं के चैनल। आज हम बनाएंगे ब्लैक टी। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पर हमने पानी को बॉईल होने के लिए रख दिया है। अब इसके अंदर चाय पत्ती डाल देंगे। ब्लैक टी में चाय पत्ती बहुत कम डालते हैं। शुगर, अब चाय के अंदर मरीच, तुलसी और अदरक डाल देंगे। अब इसे चला देंगे। चाय हो गया, अब इसे छान देते हैं। अब हम चाय में नींबू का रस डाल देंगे। अगर आपके पास नींबू का रस नहीं है तो नींबू का रस डाल सकते हैं। अगर हमारे पास है अनेबल नींबू का रस है हमारे पास। ये देख सकते हैं ब्लैक टी इज रेडी।